गुरुवार को पीएम मोदी से ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक की मुलाकात और फिर उनके बयान ने विपक्षी एकजुटता मिशन पर सवाल खड़े कर दिए हैं। हालांकि पीएम से मुलाकात पर पटनायक ने कहा कि राज्य के विकास कार्यों को लेकर ये मुलाकात हुई और पीएम ने हर संभव मदद का भरोसा दिया है। लेकिन थर्ड फ्रंट को लेकर पटनायक का बयान चर्चा का विषय बन गया। पटनायक ने साफ कहा कि फिलहाल तीसरे मोर्चे की संभावना नहीं है। साथ ही आगामी चुनाव में पार्टी के अकेले उतरने के सवाल पर भी उन्होंने कहा, हमेशा ऐसा ही होता रहा है।